See, in any triangle, if you can find out the incenter, then against the incenter, there are three excenters. So we have to study the three excenters of any given triangle, right? देखिए ऐसा होता है कि अगर कोई ट्राइंगल गिवन है, this is the triangle say, right? ABC, and again the same conditions, we know the coordinates also, x3, y3 हमें पता है, x1, y1 मालूम है, x2, y2 पता है, ठीक है? So we have drawn the angle bisector, internal angle bisectors. So these internal angle bisectors intersect at the point I, that is known as the I center. वो हमने workout किया था इस previous video में, और उसको हमने उसके coordinates हमने लिखे थे ax1 plus bx2 plus cx3 divided by a plus b plus c, and this is the ay1 plus by2 plus cy3 divided by a plus b plus c. So this is the incenter, and against in any triangle, the against the one incenter there are the three excenters. So इसमें होता ये है कि आपकी ये वाली जो side है, this is length a, this is the whole length a, and against the b side, this is the b side, and against the c, this is the small c side, the whole length, right? Now if you extend these sides, then there are the excenters, x angles. This is the internal angle and that is the external angle b, and remove the coordinates first, right? This is simply a vertex b and vertex c, ठीक है? अब इसको जब हम extend करेंगे तो हमें मिलता है external angle, और external angle bisector को आप अगर bisect करेंगे तो वो जिस point पे cut करेगा, this is one point and another point is same. देखिए इसमें important point ये है कि जो internal bisector वाली line है, उसी internal bisector वाली line पे ये दोनों bisector angle bisectors draw किए हैं, वो मिलेगा, and that is given by the I1, right? So this is the first external bisector excenter, you can say I1, और इसको भी आप extend करेंगे, इसको extend करेंगे, और इनको अगर bisect करते हैं, so again you get the one center, and this one center is again this is the I2, and likewise we can find out the third one. So इसको हम हटा दें, that we know properly, right? If you extend this side and this side, so again we see that there are two, and make the this internal bisector also. Internal bisector, on the internal bisector, the external angle bisector meets, and they meets at this point, और इसको हम I3 बोलते हैं, ठीक है? अब देखिए यहाँ पे जो important information आपको देनी है, वो ये है कि हमने उसमें ratio निकाला था, कि a is to i, i is to suppose ये point था L, तो यहाँ पे खाली मैं single एक लिख रहा हूँ जिससे आपको idea आ जाए, a is to l, sorry, this is the length a, and this point is L point, right? So a is to i, I is to l is equals to b plus c is to a. ये इसको इंटरनली डिवाइड कर रहा है, I divides internally. और यहाँ पे जो हमें नई बात डिस्कस करनी है वो ये कि जो I1 सेंटर होगा, इनके कोऑर्डिनेट्स इस तरह से लिखे जाते हैं, -ax1 plus bx2 plus cx3 divided by -ab plus c, ठीक है? इसमें जो a से करस्पॉन्डिंग है वर्टेक्स है, a के अगेंस्ट वाला जो फर्स्ट x सेंटर होगा, सो देयर विल बी थ्री x सेंटर्स, राइट? I1, I2, I3 बी तीन एक्स सेंटर्स होंगे, और उन तीन एक्स सेंटर्स के तीन एक्स रेडियसेस, एक्स सर्कल्स होंगे, और उन तीनों की जो एक्स रेडियसेस है वो होती हैं, दैट इज द मींस अगेंस्ट द r1 r2 एंड r3, राइट? तो वो सारी मैं लिखता हूँ वन बाय वन. सेकंड आएगा आपका कोऑर्डिनेट ax1 minus bx2 plus cx3 divided by a minus b plus c, and this is a y1
minus by 2 plus c by 3 divided by a minus b plus c. So it is very easy to remember that against the a, आपको a को negative करना है, against the b vertex, against the b vertex you have to write the b negative, and against the c vertex you have to write the c as a negative. तो यहाँ पे जो third x center आएगा वो ax1 plus bx2 minus cx3 divided by a plus b minus c होगा, that is a y1 and a y1 plus b y2 minus c y3 divided by 3 होगा, right? ये तो देखिए इनके coordinates होंगे, और इसमें जो properties हैं, results हैं, वो मैं one by one सारे लिखता हूँ. तो इसमें ऐसा होगा कि जो ये x center है, this is the x center, this x center divides the in the same ratio internal angle bisector में जो in center है वो उसको divide कर रहा था, ai is to il ratio था आपका, a b plus c is to a, so this is the same ratio but this is that divides the externally, बस खाली एक फर्क आ जाता है कि वो उसको externally divide कर रहा होता, और यहाँ पे आप ऐसा लिखेंगे ai1 is to I1L equals to, this is the same ratio, B plus C is to A and this is externally. बस इतना फर्क आ जाता है, ये internally divide करता होता है ये point, यहाँ पे A और L को I internally divide करता है, और यहाँ I1 जो है, this is properly, सीधा लिख देता हूँ, this is I1, I1 divide the externally to the joining of A and L, A और L को externally divide करता है, तो यहाँ पे ratio वही लिखेंगे और इसको लिखेंगे externally. देखिए likewise आप दूसरे भी लिख सकते हैं, मैंने एक लिखा, इसी तरह से आप सारे लिख सकते हैं. अब देखिए दूसरी information, यहाँ पे जो first x center मिला है, x center के किसी भी इस पे side पे आप उस पे perpendicular drop करेंगे, so perpendicular drop करेंगे, that radius is known as R1, and by taking the R1 radius you can draw the one circle, और एक ही circle draw होता है, this is the x circle, this circle is known as the x circle and its radius is called the x radius. तो यहाँ पे जो I1 है, I1, I2, I3 are the three x centers हमने लिखा, और उनकी जो रेडियस है सर्कल की वो उनको बोलेंगे x circles और उसकी रेडियस जो है r1 r2 r3 correspondingly, जैसे जैसे मैंने इसका लिखा r1, और इस वाले सर्कल पे भी अगर आप परपेंडिकुलर ड्रॉप करें आगे, तो उसको अगर ज्वाइन कर दें, इसको आगे एक्सटेंड कर दें, एंड इफ यू ज्वाइन दिस वन, इसको पूरा एक्सटेंड कर दोगे, एक सर्कल बनेगा, दिस सर्कल, दैट सर्कल हैज अ रेडियस आर टू, और थर्ड सर्कल यहाँ पे बनेगा और उसकी रेडियस हो जाएगी आर थ्री. सो अगेंस्ट द वन इन सेंटर देर आर द थ्री एक्स सेंटर्स, तीन एक्स सेंटर्स हैं तो थ्री एक्स सर्कल्स हैं और उनकी जो तीनों की रेडियस है आर वन आर टू आर थ्री, दीज आर नोन ऑफ द एक्स रेडियसेस, थ्री एक्स रेडियसेस, x radii, so three radiuses are there against the three coordinates are given for the one in center, there will be three x center x circles for the given triangle. तो देखिए ये इसकी सारी डिटेल्स हो गई, हमारा सेकेंड पॉइंट क्लियर हो गया, हमने सेंट्रोइड कर लिया कंप्लीट, देन कम्स द इन सेंटर कंप्लीट कर लिया, अब आता है थर्ड वन, ऑर्थो सेंटर. एंड वी नो दैट ऑर्थो सेंटर इज ऑब्टेन्ड बाय द एल्टीट्यूड्स. अब एल्टीट्यूड से अगर निकलता है ऑर्थो सेंटर, तो थर्ड आवर सेंटर इज द ऑर्थो सेंटर
and given by the H, right? What is there? इसमें एक काम करना होता है, इसमें एक प्रैक्टिकल स्टेप आपको लेना पड़ेगा कि अगर ऑर्थो सेंटर निकालना है, सो दिस इज द सी पॉइंट एक्स थ्री वाई थ्री, सो यू हैव टू ड्रॉ द थ्री एल्टीट्यूड्स, एल्टीट्यूड्स ड्रॉ करेंगे और लेट से ए एल, ये बी एम, दिस इज परपेंडिकुलर, दैट्स वाई इट इज द एल्टीट्यूड्स, और सी एन, ये भी एक एल्टीट्यूड है सी एन, देयर आर द बी एम बोलेंगे, सी एन बोलेंगे, सो दीज आर द एल्टीट्यूड्स, राइट? और एल्टीट्यूड्स जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करते हैं, दैट इज द ऑर्थो सेंटर एच. अब इसके लिए वर्कआउट करने का एक मेथड है कि इसमें आप फॉर्मूला भी याद रख सकते हैं, फॉर्मूले बुक्स में दिए होते हैं ये वाले, लेकिन बिकॉज इनमें दिक्कत यह है कि आप उनको याद नहीं रख सकते हैं. दीज आर द फॉर्मूलाज, देखिए डायरेक्ट निकालने के लिए जो फॉर्मूला है एक्स सेंटर एच, वो ये है एक्स वन टेन ए प्लस एक्स टू टेन बी प्लस एक्स थ्री टेन सी डिवाइडेड बाय टेन ए प्लस टेन बी प्लस टेन सी, टेन ए प्लस टेन बी प्लस टेन सी एंड कॉमा वाई कोऑर्डिनेट लिख रहे हैं, सो वाई वन टेन ए प्लस वाई टू टेन बी प्लस वाई थ्री टेन सी डिवाइडेड बाय टेन ए प्लस टेन बी प्लस टेन सी, टेन ए प्लस टेन बी प्लस टेन सी, राइट? ये इस तरह से आ जाएगा. अब लेकिन ये जो है प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल होता है कि अगर ट्राइंगल गिवन है उसमें तो तीनों वर्टिसेस ही दिए हैं, ठीक है, वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स दिए हैं. अब आपको एंगल ए जो है, एंगल ए किस तरह से निकलेगा वो आप निकाल नहीं सकते, ठीक है ना? एंगल ए निकालने के लिए एंगल वाले फॉर्मूले लगाने होते हैं, सो बहुत टीडियस वर्क है कि हमें तीनों एंगल्स भी पता हों, तीनों एंगल्स पता हों तो उनके टेंजेंट की वैल्यू भी पता हों, तो वो एंगल इस तरह से हों जिनके कि हम टेंजेंट की वैल्यूज निकाल सकें, देन ओनली इट इज़ पॉसिबल टू यूज दिस फॉर्मूला. अदरवाइज तो उसके लिए जो दूसरा वर्किंग मेथड ये है कि हम इसमें स्ट्रेट लाइन में जब हम टॉपिक में जाएंगे तो उस तरह से हम निकाल पाएंगे. इसका जो वर्किंग मेथड है वो खाली मैं यहाँ आपको बता देता हूँ क्योंकि अभी हमने स्ट्रेट लाइन पढ़ा नहीं है. वर्किंग मेथड ये है, दिस इज द बीसी लाइन, राइट? एंड व्हाट इज देयर, दिस इज द एल्टीट्यूड, ये भी आपको कोऑर्डिनेट पता है, सो फाइंड इक्वेशन ऑफ एनी टू एल्टीट्यूड्स. और वो इक्वेशन कैसे निकालेंगे, अब इसके लिए मेथड ये है, स्लोप ऑफ बीसी, फाइंड स्लोप ऑफ बीसी, बीसी लाइन का स्लोप निकालना होता है ना, एंड देन फाइंड स्लोप ऑफ एएल लाइन, एएल लाइन का स्लोप निकाल लेंगे जो कि उसके परपेंडिकुलर है, एंड फाइंड इक्वेशन ऑफ एएल. इस तरह से हम एएल की इक्वेशन निकाल लेंगे. सिमिलरली वी कैन फाइंड आउट द सेकेंड इक्वेशन. जब आपको एएल की इक्वेशन मिल जाएगी तो आप ऐसा ही बीएम की इक्वेशन निकाल लोगे और दो इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे तो हमें यहाँ पे ऑर्थो सेंटर मिलेगा. दिस इज द वर्किंग मेथड, दिस वर्क्स नो. और जो ये जो फॉर्मूला दिया हुआ है ये कभी यूज नहीं होता, ये सभी बुक्स में दिया रहता है, लेकिन इसको, इसकी यूटिलिटी मुझे आज दिन तक समझ नहीं आई कि ये क्यों दे रखा है इसमें, ठीक है ना? क्योंकि ये कहीं काम आता नहीं है और सारी बुक्स में अवेलेबल होता है, यूजलेस है बिल्कुल, ठीक है? सो दिस मेथड वर्क्स. व्हाट इज देयर, यू हैव टू फाइंड आउट द टू इक्वेशंस एंड सॉल्व देम बिकॉज वी नो द थ्री एल्टीट्यूड्स इंटरसेक्ट एट द सिंगल पॉइंट, बट वी कैन सॉल्व एनी टू एल्टीट्यूड्स ऑल्सो. तो उन एल्टीट्यूड्स की इक्वेशन बनाएंगे और इक्वेशन बना के उनको सॉल्व कर लेंगे तो हमें ऑर्थो सेंटर मिल जाएगा, ठीक है? इस तरह से हमें ऑर्थो सेंटर मिलता है. इसके बाद में हमें डिस्कस करना है नेक्स्ट सर्कम सेंटर, तो नेक्स्ट मैं लूंगा उसके बाद सर्कम सेंटर, देन विल टेक द क्वेश्चंस बेस्ड ऑन दीज फोर सेंटर्स एंड देन विल प्रोसीड नेक्स्ट.